इतनी छोटी बच्ची भी ट्रैक्टर चला रही थी, ये देख के मैं दंग रह गई। फिर मैं सुबह सुबह आ जाती हूँ हवा लेने। ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। मैं आके देखती हूँ तो दीदी यहाँ कपड़ा प्रेस कर रही थी क्योंकि इनको जाना था कोचिंग। फिर मैंने फटाफट दाल रख दिया और फिर मैंने सब्जी भी बना लिया। इतना करने के बाद मैं फटाफट खा भी लेती हूँ क्योंकि मुझे बहुत तेज भूख लगी थी। फिर मैं चली जाती हूँ दूध लेने और दूध लेने आते हैं तो देखते हैं कि ये दोनों अपनी मस्ती में ही मस्त थी, लेकिन इनकी आंखें भी खराब हो जाएंगी इतना ये मोबाइल देखती हैं। फिर मैंने दूध लिया और दूध लेके इन खतरनाक रास्तों का सामना करते करते घर आ गई। और घर आके मैंने देखा कि दीदी भी आ गई थी, तो टाइगर इनको थोड़ा दुलार प्यार करता है। फिर दीदी से मैंने कुछ मांगा था, फाइनली दीदी ने लेके आया। इस बात से मैं बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हूँ। फिर मैं फटाफट खा लेती हूँ। उसके बाद मेरी मम्मी खाना भी दे रही थी लेकिन मैंने नहीं खाया, उसके आगे क्या ही अच्छा लगेगा। फिर हम लोगों ने थोड़ा एंजॉय कर लिया।